अरे कि ये तो गिर रहा है, अबे रुक जा। अरे राहुल क्या हुआ? अरे कुछ नहीं मीना, ये तो मैं घर बना रहा था लेकिन ये बाहर से गिर गया। ओह मैं तो समझे तुम्हें चोट लग गई। अरे नहीं मीना, वैसे तुम वहाँ पर क्या कर रही हो? अरे राहुल तुमको दिखाई नहीं देता, मैं पिक के बच्चों को दूध पिला रही हूँ। वैसे इसकी मम्मी मार्केट चली गई है। अरे मीना तुम भी ना हर वक्त मजाक करती रहती हो। अरे नहीं नहीं राहुल, मैं मजाक नहीं कर रही हूँ, रुको अभी उसकी मम्मी को बुला कर लाती हूँ। हाँ शायद यहाँ पर है। अरे यार यहाँ पर नहीं है। अरे वाह राहुल तो अपना काम कर रहा है, चलो इसके साथ प्रैंक करते हैं। ये लो। अरे अरे मीना ये कैसा मजाक है, अभी मेरा कान ही फट जाता। लेकिन यार ये क्या